जी अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? ठीक ठाक है सर जी। है मिली है ये मनवासी दी, ठीक है, साफ सुथरा रंग है, सिर्फ मैल खोली थोड़ी हुई है, ठीक है। साढ़े सामने की कंडीशन है, बैड चाला शाला हर चीज़ है जी ओके, बिल्कुल परफेक्ट। मोटर भी अंदर भाई लगी है जी, बेड भी बिल्कुल क्लीयर है जी। अदर भी ले लो।